Yeah, thank you. Thank you, and a very good afternoon to all of you from the media who've joined us. And it's also a great pleasure to have to be with Hemant Soren ji, the Chief Minister of Jharkhand, for the second time in 48 hours on a Zoom call. My friend, good friend Abhishek Singh, working very hard for the last few hours to put this together. And of course, to Uday Samant ji, the Education Minister from Maharashtra. Well, what this really started was 48 hours ago when Sonia ji called that meeting, and in a very transparent way, that meeting was telecast and streamed, which all of you would have seen. There was great camaraderie, and there were two issues discussed at the meeting. One was, of course, the students, the NEET, and the joint entrance. And what came out of the second one was, of course, about how the states were being squeezed and literally federalism was being murdered on finances. These were the two issues. And it was very heartening to see the chief ministers of all these states working it out together and coming up with a decision in 1.5 hours for the sake of the 25 lakh plus students. And I think it would be proper for me to begin by not only saying well done for the teamwork on even to those states who are not represented here in the press conference. Jharkhand is represented, Maharashtra is represented, Bengal is, Singhvi ji is here, but Punjab, they've also they've cooperated very much in the last 2 days. So have Chhattisgarh, so have Puducherry. Not only the members of parliament and the ministers and everyone and the organizations, but also the youth and the student wings of all these political parties together. We are here. And I can assure you, this is not the first time you're going to see us together. In the next days, weeks, and months ahead, as we go into parliament, there'll be a lot of great teamwork like this. Because at that meeting called by Sonia Gandhi ji, where Chief Minister of West Bengal, Chief Ministers of Jharkhand, Maharashtra, Punjab, Chhattisgarh, Puducherry were all present. So it's very, very clear that we will be speaking in one voice. And before Abhishek Singhvi takes you through the details, first in English or then in Hindi, first in Hindi, then in English, he'll take about 15 minutes to explain the details of the review petition. The review petition is only one step in that direction. Because this is an issue which is beyond politics. This is of the students, for the students, by the students. And where we got a very clear agreement at that meeting, which you would have seen live, is so there's no, again, muddying the waters. Number one, what we were asking for is postponement of exams, defer of exams. One clean point is postponement, not cancellation of exams, postponement. And based on that premise, the twin objectives are the academic year of the students will not be lost. There's no question of losing an academic year. And the second part is the safety and security of these students, because it's not only 25 lakh students who can be affected, it is also their families, their parents. It could end up in crores of people who could be affected. So the charge is that the planning was poor, but then what else can you expect from a government which announced a 21-day lockdown with four hours notice? So that is those are my opening remarks. You're going to hear now from Singhvi ji, then Hemant ji, and then Samant ji from Maharashtra. This entire thing will not take you more than 40-45 minutes. But before I hand over to my colleague Singhvi ji, I really want to reiterate the great teamwork between all these state governments. It's true federalism. And as it was stated there by Uddhav Thackeray ji and by Mamta di and by Sonia ji and by the chief ministers of the other states like Amarinder ji, Baghel ji, and the Narayan Swamy ji, it is very, very clear this big step towards fighting for the rights of the states, fighting for the rights of the students and the people
we will take this forward in 2020. With those opening remarks, it's my great pleasure to hand you over to Abhishek Manu Singhvi ji, who will take you through the details of the review petition, which was worked out by everyone in this team in a great spirit of camaraderie, sharing, and team spirit. Abhishek. धन्यवाद ओब्रायन जी. मैं अपने सभी साथियों को नमस्कार करता हूं मीडिया से, और मुख्यमंत्री जी हैं, डायरेक्ट जी हैं, सावन जी हैं. ये जो 7 प्रदेशों का नाम लिया, ये आपको जानना चाहिए कि ये लगभग 30% जनसंख्या भारत की रखते हैं, और लगभग 30% क्षेत्रफल भी है पूरे भारत का. और ये 7 अकेले नहीं, सिर्फ 7 तो अल्प समय में 1.5-2 घंटे की मीटिंग के लिए आए थे. देश के और कोने कोने से कई ऐसे लोग हैं, वर्ग हैं, प्रदेश हैं, राजनीतिक रंग के भिन्न हैं. कई बार ये राजनीतिक रंग सहमति नहीं रखते, लेकिन कई मुद्दों पे साथ आकर, और विशेष रूप से जैसा संघीय ढांचे के बारे में वित्तीय पक्ष को कहा, और दूसरा ये नीट और जेईई का मुद्दा. तो 30% क्षेत्रफल, 30% जनसंख्या. दूसरा कि ये लोग सब वो लोग हैं जो जुड़े हुए हैं जमीन से, ये युवाओं के, विद्यार्थियों के आकांक्षाओं से, मंशाओं से, चाह से एक निकट संबंध रखते हैं. ये लोग बोल रहे हैं और आवाज दे रहे हैं उन आकांक्षाओं को अपने इस अभियान द्वारा. हमने बहुत कम समय में ये पुनर्विचार की याचिका डाली है, इसको 4 भागों में, और ये जैसे मैं बोल रहा हूं आपको, ये आपको भिजवाई जा रही है आपके व्हाट्सएप या ईमेल पे. ये है वो जो आज दर्ज हो गई थी सुबह, पिछले एक दिन में बनी है करीब करीब. 4 भागों में बिताया है, बांटा है 4 भागों में. एक तो सुरक्षा और स्वास्थ्य के मुद्दे, दूसरा कि किस प्रकार से लॉजिस्टिक्स इस पूरे मामले की करीब करीब असंभव है जिस प्रकार से आज हो रहा है, तीसरा वो संतुलित तौर तरीके जिससे कि आप दोनों उद्देश्य उपलब्ध कर सकें, सुरक्षा का भी और शिक्षा का भी, स्वास्थ्य का भी और शिक्षा का भी, और चौथा कि वो कौन से अनिवार्य नीति नियम होंगे जिनके आधार पर आप ये मीटिंग कर पाएंगे अगर आप नवंबर में परीक्षा करते हैं इत्यादि. तो मैं बहुत संक्षेप में, क्योंकि मैं अंग्रेजी में भी आपको तकलीफ दूंगा अभी 2 मिनट में, बताऊं आपको कि आंकड़ा है, और इस साल बढ़ सकता है, 25 लाख लोगों का. और मैं आपको डिटेल में ले आ रहा हूं, नीट के लिए 16 लाख, जीई के लिए 9.5 लाख. तो लगभग 25 लाख विद्यार्थी हैं न्यूनतम मैं समझता हूं इसमें. और ये दुर्भाग्य की बात है कि अभी हमारा आंकड़ा कोविड का साथ साथ चल रहा है 33 लाख का, और 60,000 मृत्युओं का. अब इसमें हमने जो पहले वर्ग में सुरक्षा और स्वास्थ्य की बात की है, उसमें हमने कई चीजें दी हैं और बताया है कि जेईई के लिए मात्र 660 सेंटर्स हैं, लगभग 9.5 लाख लोगों के लिए 1400 या 1500 लोग प्रति सेंटर का बंटवारा किया गया है. नीट के लिए थोड़ा बेहतर है, 450 लोग लगभग प्रति सेंटर. अब एक तरफ आप बात करते हैं सामाजिक दूरी की, और दूसरी तरफ इस प्रकार की डेंसिटी की, 1500 और 450. तो इसमें क्या विरोधाभास नहीं है? किसी ने इससे अपना दिमाग लगाया कि नहीं इस चीज के ऊपर? और इसका कारण यह है दोस्तों कि अप्रैल में यह था, अप्रैल से स्थगित हुआ जून में, जून से अब सितंबर में. इस वक्त सिर्फ जल्दबाजी में तारीखें दी गई, और ये समय करीब करीब 5.5 महीने का समय किसी रूप से उसका उपयोग नहीं किया गया एक विकल्प निकालने के लिए, एक हल निकालने के लिए. और इसलिए अब बेबसी में, जिसको आप नीजर रिएक्शन कह सकते हैं, अचानक एक फरमान आ गया कि भाई अगस्त में कि 1 सितंबर से एक होगा परीक्षा शुरू, और 13 सितंबर से दूसरी. अनलॉक डाउन में एक तरफ एक और विरोधाभास देखे आप, अनलॉक डाउन में भी अगर एक ऐसा वर्ग है जिसको बंद रखा गया है, वो पूरे शिक्षा के वर्ग को, स्कूल से किंडरगार्टन से लेके स्कूल, और स्कूल से लेके सेकेंडरी से लेके हायर सेकेंडरी, और उससे लेके विश्वविद्यालय, पूरा बंद है. आज भी बंद है. 6 महीने से आपने
पढ़ना लिखना नहीं किया है। आपको पढ़ने का मतलब, शिक्षा का मतलब सिर्फ परीक्षा नहीं होता, शिक्षा का मतलब होता है पढ़ना, सुनना, सीखना और आत्मसात करना। ये प्रक्रियाएं नहीं हुई हैं, लेकिन अचानक क्योंकि आप अप्रैल से जून तक स्थगित करते रहे और जून से अगस्त तक स्थगित करते रहे, आपने एक नीचर्क फरमान दे दिया कि अब परीक्षा तो होने वाली है 1 सितंबर को। अब आप लॉजिस्टिक्स पे अगर ध्यान दें 2 मिनट के लिए, तो आवागमन का कोई भी तौर तरीका हो, 25 लाख का आवागमन शहर के अंदर और ज्यादातर शहर से बाहर, और उस आवागमन में आप जो खतरा पैदा उनके लिए ही नहीं करते, लेकिन आवा एक तरफ गमन दूसरी तरफ, आने जाने में वो अपने परिवार, अपने वृद्ध पेरेंट्स के लिए, अपने सभी साथियों के लिए कितना खतरा पैदा कर सकते हैं, इस पे भी ध्यान नहीं दिया गया है। आज जो हमने किया है कोविड के विषय में, उसमें पानी फेरने का कोई उद्देश्य नहीं हो सकता किसी का कि उस सबको हाथ धोकर पानी फेर दें उसके ऊपर। आप उसपे मल्टीप्लायर इफेक्ट का क्या करेंगे? आप जिसको कहते हैं वेक्टर बॉम्ब, वेक्टर के हिसाब से जो फैलती है चीजें, या जिसपे स्पाइक होता है, क्या करेंगे? ये कोई छोटा आंकड़ा नहीं है। आपने कहा कि वहां पर वो किसे कहते हैं टेम्परेचर गन लेके खड़े हो जाएंगे। हम सब जानते हैं कि कोविड एक ऐसी बीमारी है जो सिर्फ टेम्परेचर के आधार पर नहीं चलती है, इसके शुरुआत होने से कम 48 घंटे तक तो मालूम भी नहीं पड़ता कई बार, और टेम्परेचर के अलावा कई ऐसे सिम्टम्स होते हैं, खुद कोविड नॉन सिम्टोमेटिक होती है। तो इससे आप टेम्परेचर गन से आप कहते हैं कि हमने सुरक्षा चक्र बना दिया एक। और आज बहुत सारे लोग, सिर्फ ग्रामीण ही नहीं, अधिकतर बहुमत में ग्रामीण से हैं, लेकिन न शहर न ग्रामीण, रर्बन भी हैं, सेमी अर्बन भी हैं, टायर 2 टायर 3 शहरों के भी हैं। आज आप जानते हैं कि हमारे रेलवेज बाकी वाहन 33-50% की गति से चल रहे हैं कैपेसिटी से, उसमें ये आवागमन के लिए आप बाध्य कर रहे हैं। एक हमको उत्तर मिलता है हमेशा माननीय सचिव से भी और माननीय शिक्षा मंत्री से कि अरे इतने लाखों ने रजिस्टर कर दिया, इतने लाखों ने ऐप डाउनलोड कर दिया, तैयार बैठे हैं, ये कोई तर्क हुआ? आपको, आपने निर्णय नहीं किया, आपने स्थगित किया अप्रैल से जून, जून से सितंबर, तो वो बेचारा बाध्य लाचार विद्यार्थी क्या करेगा? वो चांस तो ले नहीं सकता, वो रिस्क तो ले नहीं सकता, तो डाउनलोड तो करेगा ही। क्या डाउनलोड करना और रजिस्टर करना इस बात का द्योतक है कि वो खुशी से इसमें जा रहा है, या उसका मन है, या उसकी चाह है? तो ये कुतर्क है, तर्क नहीं है। मैं आपको सेंटर्स के बारे में एक बहुत जबरदस्त आंकड़ा देना चाहता हूं, और ये बहुत महत्व रखता है। झारखंड के मुझे आंकड़े पता नहीं, पड़ोसी प्रदेश है, लेकिन बिहार में 38 डिस्ट्रिक्ट हैं, 38 डिस्ट्रिक्ट, उसमें जेईई के लिए, सॉरी नीट के लिए सभी सेंटर जो है इस एग्जाम के लिए 2 डिस्ट्रिक्ट में है, 2 डिस्ट्रिक्ट में, और जेईई के लिए 7 डिस्ट्रिक्ट में, 38 में से। अब आप नीट को लीजिए, अगर पूरे बिहार के लोग इन 2 डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, और आप क्या दे रहे हैं मुगालता, आप क्या दे बरगला रहे हैं? आप कह रहे हैं कि हमने नंबर बढ़ा दिया है सेंटर्स का, वो नंबर बढ़ाया आपने इन 2 डिस्ट्रिक्ट के अंदर, आपने वो हल नहीं निकाला जो हमने बार बार कहा कि न्यूनतम आप कम से कम हर 38 डिस्ट्रिक्ट के 1 डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ सेंटर्स होने चाहिए। तो आप समझ सकते हैं कि डेंसिटी, आवागमन, मूवमेंट, मोबिलिटी का क्या आधार होगा अगर पूरे बिहार प्रदेश, जो कि काफी बड़ा भी है और जनसंख्या भी काफी है, इन 38 में की जगह 2 डिस्ट्रिक्ट में आना पड़ता है। और अंत में मैं 2-3 बात कह के अपनी बात करूंगा हिंदी में, कि जो स्थगित करने की बात मेरे मित्र ओब्रायन जी ने कही, ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम किसी रूप से नहीं चाहते कि ये कैंसिल हो, रद्द हो, लेकिन हमने इस पिटिशन में, इसके अंदर एक रोड मैप देने में हम सफल हुए हैं कि किस प्रकार आप दोनों उद्देश्य को उपलब्ध कर सकते हैं। आप लगभग जनवरी में अपने कार्यकाल को शुरू करके भी पूरे वर्ष को बचा सकते हैं। यू कैन सेव द एकेडमिक ईयर इवन इफ यू पोस्टपोन इट टू नवंबर एक्सेट्रा, एंड अक्टूबर नवंबर, एंड डिसाइड टू स्टार्ट बाय जनवरी। उदाहरण दूं मैं आपको कि आपके जो करेक्शन करने हैं, आपके जो रिजल्ट आने हैं, वो आ सकते हैं नवंबर दिसंबर के बीच में, और अगर आप जनवरी में भी शुरू करेंगे तो भी आप सफल हो सकते हैं। तो अगर दोनों उद्देश्य उपलब्ध होते हैं तो क्यों एक तरफा आप एक रुख अपने ईगो में या अपने अहंकार में उठा रहे हैं?
देखिए लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब भी आता है। लेवल प्लेइंग फील्ड इसलिए मैं कह रहा हूं कि समतल जमीन इसलिए नहीं है कि आप कई विद्यार्थियों को बाहर कर रहे हैं, एक्सक्लूड कर रहे हैं। कई ऐसे विद्यार्थी हैं जो सक्षम नहीं है, कई बीमार हैं, कई भय से नहीं आ सकते कि अगर बीमार नहीं और बीमार हो गए तो परिवार को जाके क्या हालत करेंगे वो, और कई पहुंचने में असमर्थ हैं। हमने दिए हैं उदाहरण के 100-100 किलोमीटर की दूर में डिस्टेंसेस हैं कई बार। मानसिक स्थिति जो है इसको हम कई बार दरकिनार कर देते हैं, पूरा ध्यान नहीं देते। आज 6 महीने कोविड के बाद हमारे विद्यार्थियों की मानसिक स्थिति क्या है, आज अप्रैल से जून और जून से अगस्त जो आपने स्थगित किया उसमें किस प्रताड़ना, किस पीड़ा, किस प्रेशर के अंदर वो लोग काम कर रहे हैं कोविड के दौरान, कि आप उनसे कहते हैं कि आप बाध्य हैं 1 सितंबर को एग्जाम लेने के लिए। और मैं अंत करूंगा अपनी बात आपको अभी कुछ घंटों पहले की खबर बता के, मुझे पूरा मालूम नहीं कि सही है कि नहीं, कि क्लैट को CLAT जो कानून के विषय में परीक्षा होती है उसको स्थगित कर दिया गया है 28 सितंबर के लिए, जो अभी 6 या 7 तारीख को शुरू होने वाली थी। अब देखिए आंकड़े नीट और JEE में क्लैट से कहीं ज्यादा है, कहीं कहीं ज्यादा है। आपने क्लैट को कर दिया और इनको नहीं किया, ये एक और तीसरा अजीबोगरीब विरोधाभास है। बट अल्टीमेटली फ्रेंड्स, दिस गवर्नमेंट इज ए गवर्नमेंट अपार्ट फ्रॉम इनएफिशिएंसीज, अ गवर्नमेंट ऑफ एपथी एंड ए गवर्नमेंट ऑफ कॉन्ट्रडिक्शंस। एंड वी आर टेलिंग यू एज माय फ्रेंड मिस्टर ओब्रायन सेड अबाउट 7 states, दीज 7 states व्हिच मे डिफर एंड बिलोंग टू डिफरेंट पॉलिटिकल कलर्स हैव कम टुगेदर ऑन मेजर पब्लिक इंटरेस्ट इश्यूज, 2 of them in particular, federal issues or of fiscal federalism and this issue of students, was a remarkable convergence of views 2 days ago. These states, by the way, for those of you don't know, represent not only 30% of India's population, but also represent 30% of India's geographical area, approximately the exact figure that 29.6 and 30.54, but I'm saying approximately 30%. These are people, leaders, governments, chief ministers who are connected to the soil, have a grassroots connect. They are people who are alive to the impulses of the student community, the youth, which is what they are trying to convey. Please, Mr. Government, Mr. Prime Minister, Mr. Home Minister, don't take them as outcasts or outlaws who are just doing it for some political reason. They are voicing the concerns of this very, very important segment of students. We have in this review petition, which you will already have got on your systems, have divided our submissions into 4 heads. And you can understand that it was given in a very short while. And by the way, I forgot to mention that though a petition had been dismissed earlier, almost none of these points have been taken. In any case, they have not been considered by the Supreme Court. And we are confident that the Supreme Court can, despite the short time, give a new look to it, a new analysis. The 4 heads are security, safety and lives concern. The issue of lives, health, life and security. Second is the virtual impossibility of logistics. Third is the need for balance, by which we have given a roadmap by which you can balance both your objectives, health and security on the one hand and education on the other. So if you can balance, that's the 3rd head. And 4th is, whenever you have the exam in November, etc., it should have these mandatory additional safeguards, which you don't have. As my friend has said, I'm repeating that this is a petition for postponement deferral. It is not for cancellation. And the 4th part of our review petition demonstrates how you can start the academic year and complete it successfully without losing a year, even if you postpone it to November odd and decide to start by January. Friends, very quickly and briefly, the logistics themselves show what a mockery you are making of COVID safeguards. 25 lakh is the figure of students, and possibly it may be exceeded. I don't want to give the division, 16 lakhs NEET, 9.5 lakhs JEE, but 25 lakhs. Ironically, the COVID numbers are 33 lakhs at last count. Deaths are around 60,000. Now, you are having exams bang in the middle of a peaking system. What kind of social distancing are you talking about?
What is the use of the Honorable Prime Minister's sermons about masks and social distancing? And I will presently give you the density which such movements involve. We have also made the point that this government has actually drawn itself into a corner and is now trying to get out of it as usual by knee-jerk, ego-centered reactions. This was scheduled in April. You postponed it to June. You then postponed it to August and September. And in the meanwhile, you just slept. You did not use any of the time to create an alternative, a solution, a remedial framework, which you could have. And now at the end of the day, you have no options. So you are just shooting a gun and saying, 1st September, we'll start. Because you are in a corner. Friends, education is a holistic exercise. It is not an end in itself. It involves teaching, hearing, absorbing, learning. Now, admittedly, during lockdown and even during unlockdown 4, which we are approaching, one sector which has had a complete lockdown and closure is education. From kindergarten to higher secondary and from higher secondary to universities. That is universal. You have all the other intrinsic processes of education, learning, listening, absorbing, etc., closed. And you must still have exams as if on some kind of a fixed notion. That is again a second major contradiction. On logistics, we have pointed out in the petition that apart from the numbers I gave you, the process of movement, mobility, you have lot of distances to centers, 100 kilometers. We've given examples. Take the density. Bihar is a good example. Out of 38 districts, that Bihar is India's one of most populous states, not a small state. 38 districts, all the centers of NEET are concentrated in 2 districts, 2 out of 38. For JEE, it is a little better, 7 out of 38. Now, at the corner of Northeast Bihar or Southwest Bihar, to travel to these 2 districts involves logistics, dangers. And when they say that they have increased centers, of course they have, but it's very misleading. It is less than half the truth. The increase is only in these 2 districts. They have not provided 1 center per district, which is the minimum. I would say it should be more. Now, the numbers, by the way, of NEET are constantly increasing. In 2016, the number and today's number in 2019, last year, was double for NEET. So you need to have that infrastructure. In the name of infrastructure, you are touting the temperature gun, not knowing that COVID is a surreptitious, sneaky, bad disease. It lies dormant. It is non-symptomatic. It need not have a temperature parameter at all. And a temperature gun is hardly a safeguard. How will you ensure in 2 districts in Bihar, for example, and densities are pretty bad in other states, 25 lakh students or a fraction of them, the average figure we have given, friends, is 1450 students per center on the average of the total number of centers and the total number of students. 1450 for JEE and 420 or 430 for NEET. These densities make a mockery of your COVID safeguards. Then again, a large number of students and are those who come from rural areas, but also from urban areas. Tier 2 and Tier 3 cities, with railways and buses running at 33 to 50% capacity. Such large movements are a recipe for disaster as far as health concerns, life concerns, security concerns are concerned. Friends, we have tried to provide a roadmap with full responsibility about how, even if you postpone to October and November and expect the results in a curtailed, slightly curtailed period of 6 weeks instead of 8 weeks, you can comfortably start by January 1 and yet complete the academic year. So it's a constructive, non-negative, non-destructive approach not to cancel and avoid the exams. We have also raised the issue of non-level playing field, which is a serious issue of discrimination. Our law also frowns upon discrimination. You are having large segments excluded. They may not come out, they may not voice their concerns, but segments which are fearful, which don't have the logistical support, which don't have the money, which are scared for their family, and simply in many cases don't have the wherewithal to travel. You are also ignoring, as this government does a 360 degrees complete thinking in a void almost,
the mental status of our students. Mental situation is mental illness, and mental situation is probably more important than physical constraints. They are under pressure, they are under pain, they are under fear with 6 months of COVID, and they are suddenly forced, because you drew yourself into a corner without thinking of alternatives for 6 months, into a sudden press button, magic button kind of thing. They start giving exams from 1st September. May I end, friends, you've been very patient. May I end by saying that the order, the short order which dismissed an earlier review petition has given no reasons. None of the grounds I have told you in brief exist there. There are many, much more material in the short time we had available in our review petition. And as I came for this press conference, we found that CLAT, the law entrance exams, CLAT, which have much lesser numbers, have just now, a few hours ago, been postponed from 7th to 28th September. Another major contradiction, with lakhs of 25 lakh people involved, no question of postponement, I have an ego. But with CLAT, you have adjourned it and you have postponed it. Friends, this is a huge public interest issue, and I hope that this great convergence of views by the very, very important states of India will lead to a public interest result. Thank you. अभी आने वाले समय में जो एंट्रेंस एग्जाम होने हैं उस पर जो रिट पिटिशन रिव्यू पिटिशन जो हम लोगों ने डाला है सरकार दिल्ली में उसके बारे में बताया है, ये बात सही है, चिंता का बहुत मतलब चिंता करने वाली बात हो गई है। अब चूंकि इतना शॉर्ट पीरियड में ये चीजें हुई है कि अब समझ में नहीं आ रहा है कि अब आगे क्या किया जाए, और भारत सरकार ने खुद ही अभी तक स्कूल भी नहीं खोले हैं, कॉलेजेस भी नहीं खोले हैं, एजुकेशन सिस्टम को भी इन लोगों ने बंद रखा है, सभी चीजें इस तरीके के, भारत सरकार ने ही अपने आप अभी तक उन्होंने इन चीजों को नहीं खोला है, उसके बावजूद इस तरीके की जो अभी एग्जाम लेने की बात हो रही है, हम इसके विरोध में नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि ये बहुत हठधर्मिता का ये परिचायक दिखता है केंद्र सरकार का, कि नहीं करना है तो करना है। अब ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो राज्य सरकार को झेलना पड़ेगा बहुत सारी मुसीबतों को, और आप लोग को पता भी है कि अभी देश में 75,000 के लगभग पार कर गया है कोरोना संक्रमण का, हजारों लोगों की जाने भी चली गई हैं, और कितनी लोगों की जाने जाएंगी ये भी अभी कहना मुश्किल है। कोई ऐसा दिन नहीं बीत रहा जहां पर लोग की मृत्यु नहीं हो रही है इस बीमारी से, और जैसे कि हम सब जानते हैं अभी तक इसका कोई इलाज भी नहीं है। ऐसे स्थिति में ये एग्जाम कराना, और इस हालात में अगर किसी बच्चे के साथ किसी परिवार में ये संक्रमण बढ़ता है, अगर उन परिवार में कोई घटना घटती है, आखिर इसका जिम्मेवारी लेगा कौन? अभी तो मुझे लगता है कि अब सुप्रीम कोर्ट से क्या हमें जवाब मिलेगा ये तो अभी कहना मुश्किल है, लेकिन हम लोग आग्रह ही कर रहे हैं, आग्रह कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये एक साल का कोर्स नहीं है, ये दो साल, चार साल, पांच साल के ये कोर्सेस हैं। मुझे लगता है कि अगर शिक्षण संस्थानों से अगर ये पूछा जाता तो मुझे लगता है कि ये लोग बहुत आसानी से इस चीज को मैनेज कर सकते थे, और एक जिस तरीके से वेट एंड वॉच के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, और ऐसा भी नहीं है कि हम लोग लॉकडाउन को हम लोगों ने गले लगा रखा है, अनलॉक की प्रोसेस पे भी हम लोग हैं, और आज नहीं कल कोई ना कोई रास्ता निकलता, हो सकता है कि एक महीने के बाद कोई वैक्सीन ही डेवलप कर जाए और उससे हम इस एग्जाम को
उसके बाद देख पाते। खैर वो तो अभी आने वाला समय है, भविष्य में क्या है कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन चुनौती बड़ी बड़ी है। मेरा तो, मैंने कल आदरणीय सोनिया गांधी जी के साथ जिस जो हम लोगों ने वीसी किया उसमें बिल्कुल मैं तो इसके पक्ष में नहीं था। हमारे राज्य में तो दो ऑल इंडिया बेसिस एंट्रेंस तो है ही, साथ में एक और नेशनल डिफेंस का भी एग्जाम 6 तारीख को हमारे यहाँ आयोजित है और इसमें पूरे अलग अलग राज्यों से बच्चे यहाँ आएंगे, और जबकि इंटर स्टेट ट्रांसपोर्ट भी बंद है, और ऐसी स्थिति में सिर्फ स्टूडेंट का ही आना नहीं होगा, उनके पेरेंट्स का आना होगा, पेरेंट्स के साथ अगर यदि उनका अकोमोडेशन, उनका जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा उसमें ड्राइवर भी होंगे, वो भी आएंगे। ऐसे स्थिति में, और ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है, बच्चे ऐसा नहीं है कि जिस दिन एग्जाम होगा उसी दिन पहुंचेंगे, बल्कि ये 2-3 दिन अर्लियर ये प्रिपरेशन चलेगी, और उतने दिनों तक 1 तारीख से 13 तारीख हुज्जतें होंगी हर राज्यों के लिए। जैसे सिंघवी साहब ने कहा कि पर्टिकुलर सेंटर बनाया गया है पर कई राज्यों में, कुछ ही जगहों पर, और वैसे ही हमारे राज्य में भी है, मात्र 4 जिलों को इन लोगों ने आइडेंटिफाई किया है जहां पर ये एग्जाम होने हैं, और खासकर जो हमारे यहाँ रांची, जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद को इन लोगों ने सेंटर घोषित किया है। जमशेदपुर और रांची में तो हमारे यहाँ संक्रमण की संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है, और ये हमारे लिए भी चिंता का विषय है। हालांकि अभी हम लोगों ने अपने प्रबंधन के तरीके से चीजों को संभाल के रखा है, लेकिन मुझे लगता है जिस तरीके से फिर ये मैश करने की तैयारी होगी, इसमें क्या होगा ये अभी कहना बड़ा मुश्किल है। इसके लिए मैं बिल्कुल परेशान भी हूँ और चिंतित भी हूँ कि आखिर सरकार इससे पहले कोई विकल्प पर क्यों नहीं चर्चा की, कोई विकल्प क्यों नहीं तलाशा गया। आज कॉलेज प्रबंधन, इंजीनियरिंग कॉलेज के सेमेस्टर छोटे करके इनके कम अवधि में भी इनके कोर्स पूरे किए जा सकते थे, 4 साल के कोर्स 3.5 साल में भी किए जा सकते हैं, और बहुत सारे तरीके हैं, क्योंकि इंजीनियरिंग कॉलेज के कुछ सिस्टम, मेडिकल कॉलेज के कुछ जो फॉर्मेट्स है उसको हम समझने की कोशिश कर रहे थे, तो उसमें बिल्कुल स्पष्ट है कि कुछ दिन टाला जा सकता है, टाला जा सकता था इन चीजों को, और उसमें भी कोई परेशानी नहीं थी, और बाकी भी बेहतर प्रबंधन से ये चल सकता था, लेकिन ये किन कारणों से ये एग्जाम कराने के उतारू हैं ये समझ से परे है। अभी कल परसों से ये भी चल रहा है, कई अभिभावक गण, कई स्टूडेंट्स, पता नहीं कौन कौन देश के प्रधानमंत्री जी को इस एग्जाम कंडक्ट करने के लिए चिट्ठी लिख रहे हैं। मुझे लग रहा है कि अब केंद्र सरकार कोरोना के प्रति बिल्कुल ही गंभीर दिखाई नहीं दे रही है, अब जो होना है सो होगा ये देख करके आगे बढ़ने की प्रयास हो रही है, और नतीजा ये है कि आज पूरे देश की आंतरिक प्रबंधन, मुझे लगता नहीं है कि आज के दिन में बहुत अच्छा है या बहुत बेहतर कहा जा सकता है किसी भी क्षेत्र में, रोजगार से लेकर के, अब स्कूलें खुली बंद पड़ी हैं, स्कूलों में जो स्थिति है वो एक अलग परेशानी है, आज शिक्षकों को पेमेंट करने के लिए स्कूल प्रबंधन के पास भी पैसे के अभाव हो रहे हैं, ये सारे बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन कुल मिला के कहा जाए कि हम लोग इस ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम के लिए अगर कल बात आती है कि एग्जाम कराना है, विषय पर कैसे आए इस पर भी एक चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि केंद्र सरकार ने अपनी आदेश जारी कर दिए, उसमें सुप्रीम कोर्ट का भी मोहर लगा हुआ है, ऐसे परिस्थिति में
मुझे लगता है केंद्र सरकार को राज्य सरकार किस तरीके से सहयोग करेगी ये भी एक चर्चा होना चाहिए, क्योंकि अभी जो स्वास्थ्य व्यवस्था है विशेषकर छोटे राज्यों में वो किस तरीके से है ये बताने की आवश्यकता नहीं है। और कल को कुछ इमरजेंसी होती है तो शायद और भी बुरे दौर से हम बुरे दौर पर चले जाएंगे। इसलिए मुझे लगता है कि अब सुप्रीम कोर्ट को भी पूरे बड़े पैमाने पर इस बात को ध्यान रखते हुए मैं समझता हूँ कि ध्यान देगी, और मैं आप लोगों के विचारों से भी मैं सहमत हूँ, लेकिन जब ये चीजें आगे बढ़ रही हैं, इतना कम समय है, आज 28 तारीख खत्म हो चुका है, कल 29 तारीख है, 31 तारीख से एग्जाम है, और इतने कम समय में अब हमें पूरे ट्रांसपोर्ट सिस्टम खोलना पड़ेगा, पूरा लॉज, होटल्स, रेस्टोरेंट, एवरीथिंग, सभी चीजें खुल जाएंगी, और उसके बाद मुझे लग रहा है कि केंद्र सरकार एक बड़े रिस्क के साथ आगे बढ़ रही है, और अब इसका परिणाम तो एग्जाम कंडक्ट होने के बाद 13 तारीख के बाद ही पता चलेगा कि राज्यों की स्थिति क्या होगी। और इसके लिए मैं लगातार अपने पदाधिकारियों के साथ बात कर रहा हूं कि हम लोगों ने आग्रह भी किया, मैंने तो कल शिक्षा मंत्री जी को पत्र भी प्रेषित किया है कि कम से कम इसका अवधि बढ़ाने का हमने आग्रह भी किया है इनसे, लेकिन अभी तक उसका कोई जवाब हमें नहीं मिला है। मुझे लगता है कि बिल्कुल केंद्र सरकार इस बात के लिए मनसा बना चुकी है कि एग्जाम होना है, और इसके लिए भी हमें थोड़ा मानसिक रूप से तैयार रहना होगा कि अगर ऐसी स्थिति होती है तो राज्य सरकारों को क्या करना चाहिए। और मैं इसकी सलाह ले भी रहा हूं कि किस तरीके से चीजें आगे बढ़ाई जाएंगी। बाकी जितने भी हमारे सहयोगी राज्य हैं, जितने भी अपोजिशन जो इस एग्जाम को लेकर के चिंतित है, उन सब लोगों का भी राय आएगा। अब हम लोग को विचारना पड़ेगा कि इस तरीके से निर्णय आगे चलेंगे तो फिर कैसे राज्य या देश में जो हालात है वो सुधरेंगे। अब इनका तर्क है कि कई लाख लोग बच्चों ने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है, मुझे ये समझ में नहीं आता ये कैसा तर्क है। सिंघवी साहब ने भी इस बात को पॉइंट किया, और इसका मतलब तो यही हो गया कि जो लोग अगर कोई लाइफ इंश्योरेंस कराता है तो कली मर जाए, इसका मतलब तो ये कोई तर्क तो नहीं हुआ। डाउनलोड करने का मतलब ये तो ये नहीं, आप ग्रामीण क्षेत्रों से जो लोग बच्चे आएंगे, ग्रामीण जो लॉजिस्टिक सपोर्ट है ये कैसे इमिडिएटली ये करेंगे, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। सिर्फ 24-25 लाख लोग ही इसमें, इन बच्चों का ही सवाल नहीं है बल्कि उनके साथ पेरेंट्स का, खासकर जो बच्चियां इसमें एग्जाम में हिस्सा लेंगी उनके साथ तो 100% उनके पेरेंट्स जाते हैं जहां तक मैं देखता आया हूं, और बल्कि आमूमन पेरेंट्स जाते भी हैं, पेरेंट्स चलेंगे, अगर उनका प्राइवेट व्हीकल्स हैं तो वो अपने ड्राइवर के साथ जाएंगे, और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनके पास अपने कोई संसाधन भी नहीं है कि जिससे वो जा सके, इनके पास ना मोटरसाइकिल है ना कार है, अगर मोटरसाइकिल हो भी तो क्या 500 किलोमीटर सफर करके एग्जाम देना संभव तो नहीं हो सकता, मुझे नहीं लगता। और उसके अलावा अभी ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो हम लोग इंटर स्टेट बंद हम लोगों ने रखा है, अब उसको खोलने के बाद भी इतनी इमीडिएटली ट्रांसपोर्ट सिस्टम ऑन
हो पाएगा ये भी एक चुनौती होगा राज्य के लिए, क्योंकि आप रोजगार चली गई है, सब ड्राइवर अपने दूसरे रोजगार की तलाश में कहीं और काम में लग गए होंगे। अब बस ओनरों को भी अब ये चिंता सता रही होगी या चिंता सताएगी कि अब ड्राइवर को तलाशना है, कंडक्टर को तलाशना है। कई जो प्राइवेट व्हीकल ओनर्स हैं, जो रेंटल व्हीकल्स हैं, उनके ड्राइवर्स नहीं होंगे, तब उनको अब अरेंज करना है। बहुत सारी हुज्जतें होंगी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। और इन लोगों ने अब हमें लगता है कि जिस तरीके से केंद्र सरकार हर चीज करके पल्ला झाड़ देती है राज्य सरकारों के ऊपर और राज्य सरकार उलझती रहती है, यह स्थिति लगता है फिर से उत्पन्न होने की संभावनाएं दिख रही है। लेकिन चुनौती है, लेट्स सी, देखते हैं अब हम लोग कोर्ट का भी क्या। सिंघवी साहब, कब तक इसकी हियरिंग होगी, कुछ आइडिया है, कुछ आप बता सकते हैं? सोरेन साहब, अब देखिए समय का तो बहुत ही बड़ा वो है प्रॉब्लम। हम जल्द से जल्द, अब शुक्रवार के बाद तो पहला दिन एक प्रकार से सोमवार है, लेकिन ये जो है परीक्षाएं एक हफ्ते की हैं और उसके बाद 13 से वापस हैं, तो जितना जल्दी हम इसको कर सकते हैं अगले हफ्ते उसका प्रयत्नशील है। 1 तारीख में तक तो कुछ नहीं हो सकता, मैं समझता हूँ कुछ ना कुछ तो शुरू होगा, उसके बाद 1, 2 और 3 के बीच में देखते हैं। 1 तारीख से तो एग्जाम स्टार्ट है सर। हाँ बिल्कुल, उसके पहले आपको कोई ऐसा आश्वासन देना कि कुछ हो सकेगा, लेकिन अगर कोई और तरीके निकाल सकते हैं तो 1 तारीख के बाद भी निकल सकते हैं कोर्ट द्वारा। सर अभी मैंने एक व्हाट्सएप में देखा, तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर ने भी कई एग्जाम कैंसिल किए हैं फाइनल ईयर्स के, अभी जस्ट मैं देख रहा था सारे बीएससी यूजीसी के जो एग्जाम्स हैं। सोरेन साहब, यूजीसी के एग्जाम्स, उसमें हमने आज ही, उसमें भी मैं पेश हुआ था, उसका निर्णय आज ही आया है। यद्यपि उन्होंने कहा है कि प्राथमिकता यूजीसी को मिलती है निर्णय लेने के लिए, फिर भी उसमें एक विंडो दे दिया है उच्चतम न्यायालय ने कि अगर कोई प्रदेश समझता है कि तकलीफ है तो वो यूजीसी को कह सकता है कि 30 सितंबर में थे, वो भी एग्जाम भी 30 सितंबर वाले थे, उसको स्थगित करें। और उसके अंतर्गत अभी मैंने सुना मेरे मित्र डेरेक जी से कि पश्चिम बंगाल ने भी घोषणा की है और आप बोल रहे हैं तमिलनाडु ने भी की है, तो ये विंडोज मिले हैं, लेकिन वो है यूजीसी के विषय में जो कि उच्चतम न्यायालय ने ही दिए हैं। यद्यपि निर्णय यूजीसी के पक्ष में है, लेकिन उसमें ये अपवाद, ये कैटेगरी उन्होंने एक्सक्लूड कर दी है कि अगर प्रदेश सरकारों को ऑटोनॉमी होनी चाहिए ये बोलने के लिए। चीफ मिनिस्टर ऑफ बंगाल मेड एन अनाउंसमेंट अबाउट 1 आवर अगो दैट नो एग्जाम्स, वी आर राइटिंग अ स्ट्रॉन्ग लेटर टू द सेंटर, नो यूजीसी एग्जाम्स इन बंगाल टिल सितंबर 30। बट टू आंसर योर क्वेश्चन व्हिच यू क्वाइट राइटली आस्क्ड सिंघवी जी, अगेन योर टीम, entire team of Jharkhand, including your youth leadership and all, were very cooperative. I think we will all sit together again tomorrow morning to decide, discuss with our leaders, then we can all sit again to work out the strategy for Monday. Hemant ji. Heard Mr. Derek O'Brien say this is, you know, you don't want an academic year to be spoiled. You have made it very clear, apart from the academic year not to be spoiled, that you are only asking for a review petition. Review petitions, as you are well aware, you are an experienced lawyer. The chances are very, very little. In fact, virtually none. So do you think you'll be able to give relief for the students at this last hour, as the Jharkhand Chief Minister is asking? All eyes are on you now. Will you be able to give any relief? Let me make it clear, Sunil, that first and foremost, we are doing it as our duty to the youth and the students of this country. Secondly, in the public interest. And in both these issues, we are not deterred by clearly admitted constraints of both time and an earlier totally avoidable petition which did not raise any of these issues, unknown to us, unconnected with us, being dismissed by a 10-line order which does not discuss a single issue which I have raised before you. So without denying the constraints which you are rightly pointing out, I think there is always hope. In any case, without trying, as they say, whether you try and fail or whether you fail to try is the important point. And I think there is still a window from now till the middle or end of September, because there are many exams. So we are going to try and press it. And we have made a very clear statement unequivocally that this
has the support of a very large swathe of Indian population and territory. So it's not just any individual. Some individual may have gone, that doesn't bind. Yes, they are by the review petitions are by circulation, but we have asked for open court hearing. And if the court finds the public interest, we may have some, you know, success. There has been a big question mark on the Supreme Court itself, whether it will be able to render justice at this time. We have seen it right through the pandemic on a very wrong footing. I don't want to preempt discretion of the Supreme Court in a today filed petition yet to be taken up. I don't think we can make generalizations. You are certainly right in many cases, but I think a generalization in advance is uncalled for, and we are very hopeful. But above all, I think we are not deterred, scared or hesitant to do our duty and convey this very clearly across the country. अंग्रेजी में दिया अभिषेक, मैं चाहूंगा हिंदी में बताएं सर कि कितनी उम्मीद है, क्योंकि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट जो है वो परीक्षा स्थगित करने की छात्रों की मांग को खारिज कर चुका है, तो 17 अगस्त को, तो अब आप लोगों को कितनी उम्मीद है सर कि जो रिव्यू पिटीशन है उस पर छात्रों के फेवर में जो है ये सुप्रीम कोर्ट का रुख रहेगा? और सवाल मेरा एक ये भी रहेगा सर कि 17 अगस्त से 10 से ज्यादा दिन गुजरने के बाद आप लोगों ने पुनर्विचार याचिका डाली है, तो क्या ये देरी क्यों की गई है और क्या ये थोड़ा पहले नहीं किया जा सकता था? देखिए, समय हमारे उच्चतम न्यायालय में ही कम नहीं है, इस प्रेस वार्ता के लिए भी समय कम है, तो मैं संक्षेप में अपनी बात कहूंगा। पहली बात के जहां सरकार ने विकल्प कोई नहीं निकालने के लिए सिर्फ स्थगित करने की प्रक्रिया 4 से 5 महीने की है, उसमें आप 10 दिन गिराएं तो कोई, मैं समझता हूं, संतुलित बात नहीं होगी। हमारे लिए 9-10 दिन की बात हो रही है, यहां सरकार इसको बिना किसी विकल्प वार्तालाप आचार विचार के 4 से 5 महीने स्थगित की जा रही है, और आज कोने में घुसकर एक अचानक फरमान इशू किए जा गए हैं 8-9 दिन पहले, नंबर एक। नंबर दो, निश्चित रूप से समय भी कम है, लेकिन जो आपने बात की कि पहली वाली जो याचिका थी, मैं बिल्कुल नहीं मानता कि वो याचिका किसी रूप से बाधक है हमारे इस याचिका की। उस याचिका में न ये मुद्दे उठाए गए हैं, न इनका ओरल रूप से प्रस्तावन हुआ है, न निर्णय जो 10 लाइन का है उसमें किसी एक मुद्दे को, 2 कारण दिए गए हैं, लाइफ मस्ट गो ऑन और 1 साल का नुकसान न हो, ये लिखा है उस ऑर्डर में। हमने इसमें बहुत व्यापक मुद्दे उठाए जो मैंने आपको बताया, 4 वर्गों में है, और इसलिए उच्चतम न्यायालय फर्क समझता है। तीसरा, एक कोई इंडिविजुअल अगर चला जाए और उससे पूरे देश को बाध्य कर दे, मैं नहीं समझता ये सही होगा। चौथा और अंतिम है जो वास्तव में प्रॉब्लम है, समय। तो अब समय का हम क्या कर सकते हैं, प्रयत्नशील हैं हम, इंतजार करते हैं और हम आशा करते हैं, और तो क्या कर सकते हैं। ये नीट और जेई लेके आप सारे विपक्ष, मतलब जो नॉन बीजेपी पार्टी सामने आए हैं, एक साथ आए हैं, तो क्या सामने पार्लियामेंट सेशन आ रहे हैं और आगे भी चुनाव भी आ रहे हैं स्टेट्स में, तो क्या ये पार्टी जो लोग अभी सामने आए हैं एक साथ इकट्ठा रहेंगे अगेंस्ट बीजेपी? लेट डेरेक आंसर इट फर्स्ट। शोनी, थैंक यू फॉर योर क्वेश्चन। वेल, एज वी वर, एज ऑल ऑफ अस वर शेयरिंग विद यू, डे बिफोर यस्टरडे वाज very eventful because there were 2 issues for which are people issues. One is for the youth and one is for murdering federalism and taking away the finances of the states. So on these 2 issues, you saw that 7 parties together, and as I mentioned at the beginning, and Abhishek Singhvi spelled it out in a elucidated it across, that this is just the first step in this. Then there will certainly be, like, for example, 2 things have already happened today. CLAT has already happened, postponed, and the UGC window, which is now available. So that is why state governments will have a strong role to play and write strongly to the center. To answer your question about the future, yes, in fact, there are already 3 or 4 chief ministers who have already expressed themselves, may not be in a writ petition or a review petition, but we must note that the chief ministers of some other states, notably Delhi or even Odisha, have said what they have to say on these issues. As far as your question about parliament goes, I think every parliamentary party within their party will discuss, and I'm sure we will find many other issues where we can, people issues, where we will find common ground. What will happen in parliament? How much of parliament will be allowed to run?
Will there be a question hour? Will there be a 0 hour? There again, we will all get together, discuss within our parties. After we discuss within our parties, then we get on to platforms like this. अगला सवाल एएनआई से सिद्धार्थ ने भेजा है, वो यूट्यूब पे है. He wants to know from Congress Party, Madhya Pradesh Chief Minister has said that NETG exam must be conducted on time. We should not waste time. What is the Congress Party's stand on it? Our stand is the entire press conference we just had. Stand of 7 states, 30% of population, 30% of area. In a democracy, you can have a different stand, but I suspect that the CM of Maharashtra is singing a party tune. Not a diverse multi-party convergence as we are doing. Not Maharashtra, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh, sorry. Madhya Pradesh. Madhya Pradesh is singing nothing but a diktat from the central government and nothing to do with the wide multi-party consensus which we have displayed. Ji sir, perhaps I can squeeze in one more question. Bilal Sabzwari. The last. Sir, Bilal Sabzwari, main Swaraj Express se bol raha hu. सिंघवी साहब और डेरिक ओब्रायन दोनों से संबोधित करते हुए मेरा सवाल है कि सर, जिस तरह से कोर्ट की मोहर लगाकर जी और नीट के एग्जाम्स को कंडक्ट कराने की जो सरकार ने निर्णय लिया है वो एक तरफा है. इससे पहले आपने देखा होगा जीएसटी कंपनसेशन को लेकर जो आप मांग कर रहे थे वो भी सरकार, राज्य सरकारों की पूरी नहीं हो पा रही है, और उस पर भी अटॉर्नी जनरल ये कह दिया कि इसका कोई लीगल ऑप्शन नहीं है, यानी कि कोई लीगल बाउंडेशन नहीं है. इससे पूर्व में अगर आप बात करें तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जब राज्य सरकारों की अनदेखी की जा रही है, चाहे वो चाइना वाले इशू पे देखें, विपक्ष को हमें किसी तरह भी हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता. उससे पूर्व में देखें जब जी, आप नहीं ले रहे हो, आप प्रश्न पूछ रहे हो. सवाल मेरा यह है कि इस मौजूदा सरकार में क्या राज्य सरकारों के कोई अधिकार है भी है नहीं है? देखिए ये कहाँ खड़े होते हैं राज्य सरकार अपने अधिकारों को लेकर इस मौजूदा सरकार. ये एक बड़ा व्यापक मुद्दा है. आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं जहां तक आपके सिद्धांत या प्रश्न का सवाल है. अंत में संघीय ढांचे का हनन, जिसको हमने मर्डर ऑफ फेडरलिज्म तक कहा है, वो हर पक्ष में, हर पहलू में हो रहा है. आपने सिर्फ एक वित्तीय पहलू की बात की, पर ऐसे बहुत और पहलू हैं और ये किसी न किसी और व्यापक डिस्कशन, विचार विमर्श के वक्त डिस्कस होंगे. बट हाँ, उत्तर है, हाँ उत्तर है कि पहले कभी 70-75 वर्ष में इतना क्रूरता से ये हत्या नहीं हुई संघीय ढांचे की. वेल, द ऑनेस्ट लीगल आंसर इज नो, बिकॉज दिस इज अ सेंट्रल गवर्नमेंट इनिशिएटिव. लीगल आंसर, पॉलिटिकल व्यूज आर डिफरेंट. But legally, yes, you cannot. Derek ji, will you like to say something? I want to refer actually to the UGC. I haven't read the judgment, but what I've heard is that in the UGC, the Supreme Court has made it quite clear, leaving the window for the states to write, citing reasons and write strongly. So speaking on behalf of what has happened in West Bengal, Mamata Banerjee, Chief Minister of West Bengal, has very, very clearly announced that UGC, the door is shut. No exams now till September. And this, I would also like to reiterate what Hemant ji quite correctly said about the admission cards. And that is such a lame excuse from the education minister or the former HRD minister, now the education minister of India. What a lame excuse to say that because 18-19 lakh students have taken admission cards, their admission cards, so they will all sit for the exam. Coming from the education minister, it's an insult to the youth and the young people of India. What, and plus, Abhishek Singhvi raised a very important point today about the mindset. Can you imagine, are they going to be, how will they write these exams? They'll be adjusting their masks. They'll be wondering whether the pen should be sanitized. What are we talking about? So anyway, thank you so much for all of you for coming here. This is, as I said at the top, the All India, the Congress Party have, and all those in the Congress Party who've been working very hard behind the scenes on the technical, because I'm in Calcutta, Abhishek is in Delhi, Hemantji is in Jharkhand, the Education Minister of Maharashtra is in Mumbai. Thank you all, and thank you to the media for spending 1 hour with us. You'll see us, thank you, sir, more often together. Thank you. We hope the Supreme Court intervenes and gives